माशाल्लाह भाईजान, ये 14 बच्चे देख ले आपने, कहा 14 बच्चे, ठीक है ना। ये एक नंबर 1 पे बहुत, ये बहुत हैवी है ना, इनकी लेंथ भी बहुत बड़ी है माशाल्लाह, ये बहुत बड़े बनने वाले हैं माशाल्लाह भाईजान। ये सारे खीरे खड़े हैं, देखें कितना हाइट लेंथ निकालेंगे। नंबर 1 और ये नंबर 2 पे आ रहे, देखें इस तरह के ब्लॉक माशाल्लाह। ये भारी वेट वाले हैं सारे, 1 टू ऑल जितने भी हैं ना मेरे भाई, ये सारे ज़बरदस्त क्वालिटी में हैं माशाल्लाह। ये देखिए, ये नंबर 3 पे आ रहा है, ये नंबर 4 पे आ रहा है, देखें भाईजान, ठीक है। और ये भी देख लें, बकरियां भी माशाल्लाह बड़ी हैं और बच्चे भी बड़े हैं। आपकी किस्मत इसी तरह माशाल्लाह ज़बरदस्त है भाईजान, अच्छी क्वालिटी वाले जानवर हैं सारे, ठीक है। मैं ये आपको एक व्यू दूर से दिखाता हूँ इनका। ये देख लें, 3 इस साइड पे खड़े हैं भाईजान और 3 ये खड़े हैं इस साइड वाले, 6 हो गए। करीब से ज़रा देख लें, ठीक है, भारी हैं ये सारे। अच्छा भाईजान, ये टोटल जो है ना, इनका जो लाइव वेट है ना, 13 से 15 तक है भाईजान, 13 मन से 15 मन इनकी लाइव वेट जो है ना, ठीक है। और बाकी ये देख लें मेरे भाई, ये देखें, ये 13 मन से 15 मन तक इनकी जो है ना लाइव वेट वज़न है, ठीक है। ये देखें, ठीक है, ये चोलिस्तानी में क्रॉस होता है ना भाईजान, देखें ये देखें, ये है भी चोलिस्तानी ऐसा समझो, ठीक है। ये टोटल ये 3 ये इधर से दिखाए, 6 वो दिखाए, और ये देखें मेरे भाई, ठीक है। इस तरह के बने हुए, यानी कि 1-2 सिर्फ इसमें 2 दांत, बाकी सारे खीरे खड़े हैं, यानी कि ये कुर्बानी पे बनने वाले हैं और हैं डबल हड्डी वाले। इस तरह का बैल मेरे भाई कुर्बानी पे ना 5-5 लाख का भी नहीं देते, यानी कि फुल तैयारी में हो ना, 5 लाख का भी नहीं देते। ये देखें, इनकी हाइट देख लें। ये सिर्फ वीडियो तो मैं आपको 2 मिनट की सेंड कर रहा हूँ भाईजान, लेकिन आप मुझे बताएं अभी, तो फिर मैं जो है ना गाड़ी भी कर लूँगा इनके लिए। बड़ी, इनके लिए स्पेशल मज़ा करना पड़ेगा, बकरियों के लिए अलग मज़ा होगा। ठीक है भाईजान, देखें ये माशाल्लाह, ये जोड़ा जोड़ा ये जा रहा है, और भी सारे दिखाता हूँ आपको। ये भाईजान, ये देख लें इनको, ये बहुत बड़े माशाल्लाह बनने वाले बच्चे हैं, ज़बरदस्त क्वालिटी है। ये देख लें, ये देख लें, इतना बड़ी हाइट भाईजान। ये टोटल खड़े हैं 6 ये खड़े हैं और 4 वो थे और 4 ये, 10-14 बगैर मैंने दिखाया आपको। बकरियाँ की जानी 100 पूरी की दी थी, 102 यानी कि 19 लाख ते बच्ची क्यों है। ठीक है, जाओ। हाँ माशाल्लाह।